बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। देसी ब्यूटी टिप्स में खुश आमदीद। आज हम नज़ला ज़ुकाम, खांसी और फ्लू को फौरी ख़त्म करने वाला देसी कहवा बना रहे हैं, जिसके पीते ही ना सिर्फ नज़ला ज़ुकाम और खांसी से आराम आए, बल्कि इसके पीने से सुस्ती और थकन भी मिनटों में दूर हो जाएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके साथ साथ देसी ब्यूटी टिप्स को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि मुफीद और मालूमाती वीडियोस आप तक आसानी पहुंच सकें। इस कहवे को बनाने के लिए हम ले रहे हैं दालचीनी का 1 इंच का टुकड़ा, 1 अदद लौंग लिया है, ½ इंच का टुकड़ा ही अदरक का लेकर छोटे छोटे स्लाइस काट लिए हैं, 2 इंच का टुकड़ा गुड़ का लिया है और 1 चुटकी हल्दी ली है। अब सबसे पहले एक पैन में 2 कप पानी लेंगे। अब इसमें 1 टुकड़ा दालचीनी का और 1 लौंग और अदरक डाल देंगे। अब इसे हल्की आंच पर 15 मिनट पकाएंगे। 15 मिनट बाद कहवा पककर 1 कप रह गया है। अब इसे छान लेते हैं। अब इसमें 1 चुटकी हल्दी मिक्स करेंगे और गुड़ को बारीक पीसकर वो भी डाल दें। 1 चुटकी हल्दी सिर्फ 1 कप में डालनी है। लीजिए, कहवा रेडी है, जो हमें नज़ला ज़ुकाम और खांसी जैसे मर्ज से हमेशा महफूज रखेगा। खुद भी पिएं, बच्चों को भी पिलाएं। इंशाल्लाह इसमें शिफा ही शिफा है। ज़रूर बनाएं और इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।